फ्रेंड्स, अब हम लोग सॉलिड स्टेट का एक टॉपिक है एन आइसोट्रॉपिक और आइसोट्रॉपिक नेचर ऑफ सॉलिड। सॉलिड्स के पास जनरली ये दो नेचर होते हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड और एमरफस सॉलिड का। ठीक है, दोनों अलग अलग शो करते हैं, ये एन आइसोट्रॉपिक नेचर और एंड कौन सा आइसोट्रॉपिक नेचर, दो नेचर होते हैं। क्रिस्टलाइन सॉलिड जनरली एन आइसोट्रॉपिक नेचर को शो करता है। crystalline solids are anisotropic in नेचर में क्रिस्टलाइन सॉलिड एन आइसोट्रॉपिक होता है। एन आइसोट्रॉपिक क्यों होता है, ये कैसा नेचर होता है? एन आइसोट्रॉपिक नेचर के कारण क्रिस्टलाइन सॉलिड का जो प्रॉपर्टीज होता है, फिजिकल प्रॉपर्टीज, कौन कौन फिजिकल प्रॉपर्टीज में आ गया, इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ये सब डिफरेंट वैल्यू शो करता है डिफरेंट डायरेक्शन में। क्योंकि इसका जो अरेंजमेंट होता है वो रेगुलर अरेंजमेंट होता है और डिफरेंट डायरेक्शन में इसका अरेंजमेंट अलग अलग होता है। किस सॉलिड का? क्रिस्टलाइन सॉलिड का। फिर से समझिए, क्रिस्टलाइन सॉलिड का अरेंजमेंट डिफरेंट डायरेक्शन में अलग अलग होता है और अलग अलग अरेंजमेंट होने के कारण क्रिस्टलाइन सॉलिड का फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंट डायरेक्शन में अलग अलग होता है। ठीक है, राइट। नेक्स्ट, इसी बात को हमने यहाँ पर राइट किया, दिस इम्प्लाइज दैट देयर फिजिकल प्रॉपर्टीज सच एज इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस, इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, so it is so different value when measure along different direction। और डिफरेंट डायरेक्शन में अगर मेजर करते हैं तो इसका प्रॉपर्टी क्या आता है? डिफरेंट आता है, अलग अलग आता है। इन दिस सेम क्रिस्टल, एक ही क्रिस्टल में, एक क्रिस्टलाइन सॉलिड है, एक क्रिस्टल है, उस क्रिस्टल में क्रिस्टलाइन सॉलिड का फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंट डायरेक्शन में, अलग अलग डायरेक्शन में अलग अलग होता है। क्योंकि उसके अलग अलग डायरेक्शन में पार्टिकल का जो अरेंजमेंट होता है, एटम का जो अरेंजमेंट होता है, वो क्या होता है? अलग अलग होता है। और अलग अलग अरेंजमेंट के कारण इसका फिजिकल प्रॉपर्टी जो होता है क्रिस्टलाइन सॉलिड में, वो क्या होता है? अलग अलग होता है। ठीक है ना। दिस अराइजेस ड्यू टू डिफरेंट अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल इन डिफरेंट डायरेक्शन। डिफरेंट डायरेक्शन में पार्टिकल का अरेंजमेंट जो होता है वो डिफरेंट होता है, इसीलिए इसका फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होता है? डिफरेंट होता है। आप अब देख सकते हैं कैसे इसका पार्टिकल का अरेंजमेंट डिफरेंट होता है। अब एक हम क्रिस्टलाइन सॉलिड का फिगर स्केच करते हैं। ये हुआ क्रिस्टलाइन सॉलिड का एक फिगर हमने स्केच किया था पिछले वीडियो में हमने स्केच करके दिखाया था। इसमें पार्टिकल का जो अरेंजमेंट होता है वो रेगुलर अरेंजमेंट होता है, रेगुलर अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल। एक इसमें और भी एक पार्टिकल है जिसको हम इंटर्ट कर रहे हैं। ये क्रिस्टलाइन सॉलिड है और इसमें प्रत्येक डायरेक्शन में, डिफरेंट डायरेक्शन में, ये रहा एंड ये रहा, पर इसका अरेंजमेंट क्या है? फिक्स है, फिक्स रेगुलर अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल से ये क्रिस्टलाइन सॉलिड है। कौन सा सॉलिड का हो गया है? क्रिस्टलाइन सॉलिड, क्रिस्टलाइन सॉलिड। ठीक है ना, ये अरेंजमेंट है। बट ये डिफरेंट डायरेक्शन का मतलब हो गया कि यहाँ पर अगर इस पार्ट को हम कंसिडर करते हैं, यहाँ पर पार्टिकल का अरेंजमेंट अलग है, और फिर इस डायरेक्शन को हम लोग मेजर करते हैं तो इस यहाँ पर अरेंजमेंट क्या है? अलग है। तो इसका डायरेक्शन हम चेंज करते हैं क्रिस्टलाइन्स का। ये टू फेस फिगर है, ये 3 डायमेंशन फिगर होगा, इसके नीचे भी लेयर होगा और इसके ऊपर भी लेयर होगा। तो अलग अलग डायरेक्शन में अगर इसका हम फिजिकल प्रॉपर्टी मेजर करते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड का, तो अलग अलग है, क्योंकि प्रत्येक डायरेक्शन में इसका एटम का अरेंजमेंट जो होगा वो अलग अलग होगा। यहाँ पर देखिए रेड कलर दिख रहा है, ये डिफरेंट कलर है, ये डिफरेंट कलर है। यहाँ पर 4 एटम है तो यहाँ पर फिजिकल प्रॉपर्टी अलग होगा। फिर यहाँ पर 3 एटम है, इसका फिजिकल प्रॉपर्टी अलग होगा। इसके अरेंजमेंट के आधार पर यहाँ पर ऐसा अरेंजमेंट हो जाएगा। इसको अगर ऐसे देखेंगे तो इसका अरेंजमेंट ऐसा हो गया, जिसमें 4 और 3 कितना, 3 7, इस डायरेक्शन में अलग है, फिर इस डायरेक्शन में अलग है। तो डिफरेंट अरेंजमेंट के कारण इसका जो प्रॉपर्टी होता है वो क्या होता है? डिफरेंट होता है। किस सॉलिड में? क्रिस्टलाइन सॉलिड में। क्रिस्टलाइन सॉलिड कौन सा प्रॉपर्टी शो करता है? एन आइसोट्रॉपी होता है इन नेचर ड्यू टू डिफरेंट अरेंजमेंट इन डिफरेंट डायरेक्शन। ठीक है ना, ये याद रखना था, क्रिस्टलाइन सॉलिड एन आइसोट्रॉपिक नेचर शो करता है। क्यों शो करता है हमने बताया, क्योंकि इसका अरेंजमेंट क्या होता है? अलग अलग होता है। ठीक है ना, अब हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट है एमरफस सॉलिड। ठीक है ना, एमरफस
एमॉर्फस सॉलिड वो नेचर में कैसा होता है, आइसोट्रॉपिक होता है, आइसोट्रॉपिक इन नेचर। ये आइसोट्रॉपिक नेचर क्या होता है, एमॉर्फस सॉलिड नेचर में आइसोट्रॉपिक होता है। आइसोट्रॉपिक नेचर क्या होता है, इट इज ड्यू टू द रीजन दैट द अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स इज irregular in all direction and hence the value of any physical property would be same along any direction। किसी भी डायरेक्शन में अगर हम जाएंगे किस सॉलिड में, एमॉर्फस सॉलिड में, एमॉर्फस सॉलिड में किसी भी डायरेक्शन में जाने पर उसका फिजिकल प्रॉपर्टी सेम होता है। क्यों सेम होता है, क्योंकि उसके हर एक डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में जाएंगे उसमें पार्टिकल का अरेंजमेंट इरेगुलर होता है, उसमें रेगुलर अरेंजमेंट नहीं होता है। बट क्रिस्टलाइन सॉलिड में ऐसा नहीं होता है। क्रिस्टलाइन सॉलिड में पार्टिकल का जो अरेंजमेंट होता है वो रेगुलर होता है, बट रेगुलर अरेंजमेंट इन डिफरेंट डायरेक्शन इन डिफरेंट, उसका रेगुलेटरी का ऑर्डर डिफरेंट होता है। बट एमॉर्फस सॉलिड में जो अरेंजमेंट होता है वो पार्टिकल का अरेंजमेंट इरेगुलर होता है इन एनी डायरेक्शन। किसी भी डायरेक्शन में जाएंगे तो पार्टिकल का अरेंजमेंट कैसा होता है, इरेगुलर, इरेगुलर अरेंजमेंट इन ऑल डायरेक्शन। प्रत्येक डायरेक्शन में पार्टिकल का अरेंजमेंट क्या होगा, इरेगुलर होगा। और पार्टिकल का अरेंजमेंट इरेगुलर होगा तो उसका फिजिकल प्रॉपर्टी, किसी भी डायरेक्शन में जाएंगे, किसी भी डायरेक्शन में इन एमॉर्फस सॉलिड उसका फिजिकल प्रॉपर्टी सेम होगा। अगर फिजिकल प्रॉपर्टी प्रत्येक डायरेक्शन में सेम है, फिजिकल प्रॉपर्टी अगर प्रत्येक डायरेक्शन में सेम है, इसका मतलब वो कौन सा नेचर शो कर रहा है, आइसोट्रॉपिक नेचर। अगर फिजिकल प्रॉपर्टी प्रत्येक डायरेक्शन में, डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में अलग अलग होता है तो उसको हम बोलते हैं एन आइसोट्रॉपिक। जो हमने पिछले में पढ़ा था उसको बोलेंगे हम लोग एन आइसोट्रॉपिक नेचर, ठीक है ना। तो एन आइसोट्रॉपिक नेचर क्रिस्टलाइन सॉलिड शो करता है, और आइसोट्रॉपिक नेचर जो होता है वो एमॉर्फस सॉलिड शो करता है। शो करने के पीछे का रीजन इसको ठीक से समझिए, कैसे उसको समझेंगे जो आइसोट्रॉपिक नेचर कौन शो करता है। नेचर दो है, एक है एन आइसोट्रॉपिक और एक कौन सा आता है, आइसोट्रॉपिक। तो एन आइसोट्रॉपिक नेचर कौन शो करता है, तो एन आइसोट्रॉपिक नेचर शो करता है क्रिस्टलाइन सॉलिड। एक लाइन में समझेंगे, क्रिस्टलाइन सॉलिड शो करता है। क्यों शो करता है, क्योंकि प्रत्येक डायरेक्शन में इसके पार्टिकल का अरेंजमेंट क्या होता है, अलग अलग, ठीक है। एंड एमॉर्फस सॉलिड आइसोट्रॉपिक नेचर में होता है क्योंकि इसमें पार्टिकल का जो अरेंजमेंट होता है, एमॉर्फस सॉलिड में पार्टिकल का जो अरेंजमेंट होता है वो डिफरेंट होता है इन डिफरेंट डायरेक्शन, अलग अलग दिशा में, अलग अलग डायरेक्शन में उसका अरेंजमेंट अलग होता है, इसलिए नेचर में आइसोट्रॉपिक होता है। और आइसोट्रॉपिक नेचर होने के कारण इसका मतलब यह हुआ कि इसका फिजिकल प्रॉपर्टी प्रत्येक डायरेक्शन में क्या होगा, अलग अलग, सेम होगा। प्रत्येक डायरेक्शन में क्या होगा, सेम होगा, और क्रिस्टलाइन में अलग अलग होगा, ठीक है ना। उसको जैसे आप समझ सकते हैं इसमें, यानी क्रिस्टलाइन सॉलिड जो हो गया, क्रिस्टलाइन सॉलिड, ठीक है ना। क्रिस्टलाइन सॉलिड ये नेचर में कैसा हो गया, एन आइसोट्रॉपिक, एन आइसोट्रॉपिक। और एक है एमॉर्फस सॉलिड, एमॉर्फस सॉलिड। तो एमॉर्फस सॉलिड नेचर में कैसा होता है, आइसोट्रॉपिक, ठीक है ना। ठीक है, ये बात माइंड में हमको रखना है, इसको राइट कर लीजिएगा कि क्रिस्टलाइन सॉलिड अनआइसोट्रॉपिक नेचर का होता है, एमॉर्फस सॉलिड कैसा होता है, आइसोट्रॉपिक। अनआइसोट्रॉपिक के पीछे रीजन भी हमने समझा दी, ठीक है ना। और एमॉर्फस सॉलिड आइसोट्रॉपिक होता है, इसका भी रीजन समझा दिया। अब कुछ एग्जांपल है इसका यूज ऑफ कौन सा, एमॉर्फस सॉलिड। एमॉर्फस सॉलिड का यूज कहाँ करते हैं, तो कह रहा है एमॉर्फस सॉलिड सच एज ग्लास, ग्लास कौन सा सॉलिड है, एमॉर्फस सॉलिड है। एंड प्लास्टिक, ग्लास एंड कौन सा, प्लास्टिक। एमॉर्फस सॉलिड है वेरी इंपॉर्टेंट मटेरियल्स आर वाइडली यूज इन कंस्ट्रक्शन, हाउस वेयर, लेबोरेटरी वेयर, इटीसी। हाउस वेयर में घर में यूज करते हैं और लेबोरेटरी में यूज करते हैं जनरली किसका, ग्लास का और किसका, प्लास्टिक का। ग्लास और प्लास्टिक कौन सा आता है, एमॉर्फस सॉलिड होता है, ठीक है। नेक्स्ट कौन है, एमॉर्फस सॉलिड में आता है सिलिकॉन। सिलिकॉन कौन सा सॉलिड है, एमॉर्फस सॉलिड है, और इसका यूज करते हैं वन ऑफ द बेस्ट मटेरियल फॉर द कन्वर्टिंग सनलाइट इनटू इलेक्ट्रिसिटी। सनलाइट को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग कौन सा सॉलिड यूज करते हैं, एमॉर्फस सॉलिड यूज करते हैं। एमॉर्फस सॉलिड से हम लोग सनलाइट को किस में कन्वर्ट करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी में, जिस प्रोसेस को हम बोलते हैं फोटोवोल्टेइक। फोटोवोल्टेइक में क्या होता है, सनलाइट को किस में कन्वर्ट करते हैं हम लोग, सनलाइट इनटू इलेक्ट्रिसिटी में, जिसको हम लोग यूज करते हैं सनलाइट को, सनलाइट सनलाइट को कन्वर्ट करना है किसमें, इलेक्ट्रिसिटी,
प्लेट आप देखते हो जनरली हर जगह रहता है। सोलर प्लेट में क्या होता है, सनलाइट को किसमें कन्वर्ट किया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी में। तो सनलाइट को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, सिलिकॉन मटेरियल। किधर ये रहा सिलिकॉन मटेरियल का यूज करते हैं इसमें। और इस प्रोसेस को सनलाइट को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करते हैं, इसको बोलते हैं फोटोवोल्टेइक। ठीक है, इस प्रोसेस को बोलते हैं फोटोवोल्टेइक। इस प्रोसेस को जिसमें सनलाइट को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट किया जाता है, इसको बोलते हैं हम लोग फोटोवोल्टेइक। इसमें जो मटेरियल यूज करते हैं इसके लिए कौन सा यूज करते हैं, सिलिकॉन यूज करते हैं। ठीक है ना, और सिलिकॉन कौन सा होता है, एमॉर्फस होता है। सिलिकॉन क्या होता है, एमॉर्फस सॉलिड। तो एमॉर्फस सॉलिड का बहुत ज़्यादा यूज होता है विथ रिस्पेक्ट टू कौन सा, क्रिस्टलाइन सॉलिड। क्रिस्टलाइन सॉलिड से ज़्यादा यूज किसका होता है, एमॉर्फस का। और एक हमने अब यहाँ पर देखा भी कि सनलाइट को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग एमॉर्फस सॉलिड यानी सिलिकॉन का यूज करते हैं। और सिलिकॉन कौन सा होता है, एमॉर्फस सॉलिड होता है। और सनलाइट से इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करने के प्रोसेस को हम लोग फोटोवोल्टेइक बोलते हैं। ठीक है ना, एक अनदर यूज इसका है रबर एंड एमॉर्फस सॉलिड इज यूज्ड फॉर द मेकिंग टायर्स, ट्यूब, शू सोल्स एंड मैट्स। ये सब बनाने में किसका यूज होता है, मैट्स हो गया, टायर हो गया, ट्यूब हो गया, इस सब बनाने में किस सॉलिड का यूज होता है, एमॉर्फस सॉलिड का यूज होता है। ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट यूज मतलब डिफरेंट था क्रिस्टलाइन सॉलिड और एमॉर्फस सॉलिड में। हमको मेनली याद रखा है सनलाइट को इलेक्ट्रिसिटी में फोटोलैक हो गया, और उसके बाद रबर बनाने में, उसके बाद टायर, ट्यूब, सोल सब बनाने में किस सॉलिड का यूज होता है, एमॉर्फस सॉलिड का यूज होता है। ठीक है ना, इसको आप नोट कर लीजिए, फिर हम